गला खराब, जुखाम, खांसी, गले की खराश का उपाय। सौंठ, पीपली, दालचीनी आधा आधा चम्मच लें। काली मिर्च और तुलसी के 5-5 दाने और पत्ते ले लें। सबको 2 गिलास पानी में 1/4 रह जाने तक उबालें। गुड़ स्वादानुसार मिलाकर गरम गरम सिप सिप कर पिए। इससे आपको गला खराब, जुखाम, खांसी सब में आराम मिलेगा।